आज सेप्टेम्बर 9 तारिख चलतु जाणीनवा आज दिन सबकि टॉप न्यूज अपडेट देश विदेश आरंभ कर ओडिशार समस्त गुरुत्वपूर्ण खबर जापर आज वीडियो न्यूज देखा पूर्व आपण मान अनुरोध एवं वर्षा दिन चली आपण संध्या समय घर बाहला बेले निजर पाद को लक्ष्य कर चलतु कारण सबुआड़े साप कामुड़ा बर्तमान चली आमको हृदय भल पाते न्यूज गोटे लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु चलतु नजर पकेबा आज प्रथम खबर उपर आजिर प्रथम खबर आसंता काली प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना 5 जिला को रेड वार्निंग आसंता काली ओडिशार 5टी जिला को आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र भुवनेश्वर 5 जिला को रेड वार्निंग जारी करिछि। बंगोपसागर सृष्ट सदृश लघुचाप अवबात परिणत हो उत्तर पश्चिम आड़ को अग्रसर होउछि। पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार यह उत्तर पश्चिम को गति कर ओडिशार पश्चिमबंग उपकूल को आसंता काली वर्षार प्रभाव अधिक रही अनुमान कराई। एथिपाई आसंता काली पुरी जगतसिंहपुर खोर्धा कटक एवं ढेंकानाल जिला को रेड वार्निंग जारी कराई सूचना मिली। परवर्ती खबर राजधानी विभिन्न मंडप बुली प्रभु गजानन को दर्शन कर नवीन राजधानी विभिन्न गणेश पूजा मंडप बुलुंट विरोधी दल नेता तथा पूर्वतन मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक पुराणा भुवनेश्वर बढ़ईबांक स्थित पूजा मंडप नयापल्ली नयासाई स्थित पूजा मंडप गजपति नगर स्थित पूजा मंडप परिदर्शन करथिले नवीन मंडप परिदर्शन बेले नवीन पूर्वतन मंत्री अशोक चंद्र पंडा मनमोहन राउतराय प्रमुख उपस्थित थिले सूचना मिली। परवर्ती खबर नुआखाई भेटी आज चाषी को मिल सीएम किसान टंका उपकृत हे राज्य में 46 लाख अधिक चाषी नुआखाई भेटी आज चाषी को मिल सीएम किसान टंका संबलपुर में शुभारंभ करेंगे मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी उपकृत हे राज्य में 46 लाख अधिक चाषी पूर्वर राज्य में चाषी मैंने कालिया योजना माध्यम सरकार आर्थिक सहायता पाई उपकृत होते किंतु वर्तमान माननीय मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी कालिया योजना परिवर्ते सीएम किसान योजना आरंभ करने को जाउछंती। या द्वारा चाषी को वर्ष को 2टी किस्ती 2000 लेखाएं 4000 टंका मिलिबो एवं भूमिहीन चाषी को 3टी किस्ती 12500 टंका मिलिबो। ए योजना रे समस्त चाषी तथा भूमिहीन पीएम किसान योजना रे अंतर्भुक्त चाषी मध्य आर्थिक सहायता पाई पारि बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर माछकुंड डैम रे खोलिला 2टी गेट 4000 क्यूसेक पानी निष्कासित 2 दिन लगाण वर्षा जो माछकुंड जल विद्युत प्रकल्प डैम रे बढ़ला जलस्तर यही कारण डैम 2टी गेट खोलागला जलस्तर बढ़ी विपद संकेत को छुईवा पर 3 नंबर और 5 नंबर गेट खोली 4000 क्यूसेक पानी निष्कासित कराई। 2 दिन लगाण वर्षा जो माछकुंड जल विद्युत प्रकल्प डैम रे बढ़ी जलस्तर यही कारण जलभंडार डैम 3 नंबर और 5 नंबर गेट खोली 4000 क्यूसेक पानी निष्कासित कराई सूचना मिली। परवर्ती खबर उत्तर प्रदेश लखनऊ रे कोठा भुशुड़ी 8 जनकर मृत्यु होइछि। भंगा कोठा तले आहुरी अनेक लोक चापी रही आशंका कराई। राति सारा जारी रही उद्धार कार्य गत संध्यारे लखनऊ ट्रांसपोर्ट नगर में यह दुर्घटना घटी। दुर्घटनास्थल 28 जन को उद्धार पर विभिन्न मेडिकल रे भर्ती कराई। घटनास्थल में एनडीआरएफ एसडीआरएफ अग्निशम बाहिनी एवं पुलिस मिलित टीम उद्धार कार्य लगी। सेहीपरि ड्रोन कैमेरा जरिया उद्धार कार्य कराउछि सूचना मिली। परवर्ती खबर लगाण वर्षा जलमग्न कोरापुटर विभिन्न अंचल बरी नदी और कोलबा नदी में बन्या विभिन्न गाँव में पशिला पानी लगाण वर्षा जलमग्न कोरापुटर अनेक अंचल गत राति ठारू वर्षा जारी रही फल जिलार अनेक स्थान में पानी घेर रही विशेषकर कुंदरा ब्लॉक अनेक गाँव में बाह्य जगत विच्छिन्न होइछि। चाष जमी में वर्षा जल लहड़ी मारुछि। दिगापुर गाँ निकटू बरी नदी और कोलबा नदी में प्रबल वर्षा जल आसबार रास्ता पर पानी प्रवाहित होउछि फल यह गाँव को जयपुर और कुंदरा ब्लॉक को जोगाजोग विच्छिन्न होइछि। स्थानीय लोक एक प्रकार जलबंदी हो रही सूचना मिली। परवर्ती खबर कोविड वैक्सीन साइड इफेक्ट 33% परिवार में कहीं ना कहीं रोग पीड़ित प्रत्येक दिन देशर कहीं ना कहीं स्वास्थ्यजनित समस्या बुड़ी रोचंती। प्रति परिवार जड़े कि 2 जन स्वास्थ्य समस्या हस्पिटाल में भर्ती होती। यार मुख्य कारण होची मारात्मक कोविड-19 भूताणु कोविड टीका नेबा पर एभली समस्या सामना को आसुची। लोकाल सर्कल रिपोर्ट अनुसार देश में 33% परिवार जो सब स्वास्थ्य समस्या देखा से लगुच यार मुख्य कारण होची कोविड वैक्सीन बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर आउ 2 अंचल को बापिला बर्ड फ्लू केन्द्रापड़ा डेरा विष ब्लॉक अंतर्गत एंडेरा और बालिया अंचल में बर्ड फ्लू चिन्हट होइछि।
सेप्टेम्बर 5 तारिख में यही अंचल केतक कुकुड़ा फार्मरू नमूना संग्रह कर परीक्षा पठाई शनिवार यही परीक्षा रिपोर्ट आसीथिला एवं यही रिपोर्ट अनुसार उक्त अंचल में बर्ड फ्लू व्यापी रिपोर्ट आसिया पर जिलापाल स्मृति रंजन प्रधान नेतृत्व में जरूरीकालीन बैठक अनुष्ठित होगी सूचना मिली। परवर्ती खबर देश में प्रथम मंकीपॉक्स मामला रोगी कॉन्ट्राक्ट ट्रेसिंग जारी। केंद्र स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय रविवार दिन देशर मंकीपॉक्स भूताणुर प्रथम मामला चिन्हट होता घोषणा करिछि। निकटरे विदेशरू फेरिथिबा जड़े युवक मंकीपॉक्स रे आक्रांत होइतिबा संदेह कराइछि बोली मंत्रालय पक्षरु अवगत कराइछि। तांको भ्रमण इतिहासरू जना पड़िछि जे मंकीपॉक्स रे संक्रमण होइतिबा एक देशरू से फेरिछन्ति। चिन्हट होइतिबा रोगी को एक निर्दिष्ट डाक्तरखाना रे पृथक व्यवस्था रे रखाइछि एवं वर्तमान तांकर स्वास्थ्य अवस्था स्थिर रही बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर कोलकाता रे दुष्कर्म हत्या मामला को नहीं निर्माण फिल्म। कोलकातार अर्जिकर मेडिकल कॉलेज रे दुष्कर्म और हत्या समस्त को चकित कर देछि। ए मामला उपरे आधारित एक फिल्म घोषणा कराइछि। बंगला निर्देशक अर्जुल इस्लाम दानव नामक एक फिल्म घोषणा करिसेंति जहाँ कोलकातार भयंकर दुष्कर्म हत्या मामला रे अनुप्राणित होबे बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर बजरंग पुनिया को हत्या धमक। देशर स्टार रेसलर तथा वर्तमान किसान कांग्रेस कार्यरत अध्यक्ष बजरंग पुनिया को हत्या धमक मिली। व्हाट्सएप मेसेज माध्यम हत्या धमक आसी एक विदेश नंबर यह धमकदार मेसेज मिली। तेज मेसेज रे यह लिखाई जे बजरंग कांग्रेस छाड़ नचेत यह तुम एवं तुमर परिवार भल हेब ना। यह मोर शेष वार्ता निर्वाचन पूर्व आमे देखाइबू आमे कौन आपण जोटे चाहती अभियोग करूँ। यह मोर प्रथम एवं शेष चेतावनी। तेज मेसेज पाइबा पर बजरंग पुनिया सोनीपतर बाहालागढ़ पुलिस स्टेशन में अभियोग कर पुलिस यही घटनार गुरुतर तदंत करुच्ची सूचना मिली। परवर्ती खबर गणेश पूजा भोग खाई 100 अधिक असुस्थ। गणेश पूजा भोग खाई 100 ऊर्ध ग्रामवासी झाड़ाबांति गुरुतर। गतकाली बांगिरीपोषी ब्लॉक भुआशुणी पंचायत रायगाँ स्कूल रे गणेश पूजा अनुष्ठित होता। गणेश ठारे लगी रही चूड़ा भोग ग्रामवासी मध्य बंटाई। भोग खाई 100 ऊर्ध ग्रामवासी झाड़ाबांति गुरुतर हो पड़ते। समस्त को आम्बुलांस जोगे बांगिरीपोषी गोष्ठी स्वास्थ्य केन्द्र को अणा बेले चिकित्सा चली सूचना मिली। परवर्ती खबर स्मार्ट सीसीटीवी नजर रही श्रीक्षेत्र। भिड़ नियंत्रण पर लगे एआई सीसीटीवी नजर रही श्रीक्षेत्र। श्रीमंदिर चतुर्पार्श्व उत्तर द्वार पूर्व द्वार दक्षिण द्वार और पश्चिम द्वार सम्मुख भाग सौंदर्यकरण लाइट खुंटे लग जाए सीसीटीवी। पूरापूरी सीसीटीवी सर्वे लाइसेंस रही चतुर्पार्श्व किंतु केबे यह सिस्टमाइज हेब केबे श्रीमंदिर भितर और बाहर एआई कैमेरा लगिवो ताहा एबे पर्यंत स्पष्ट होई नै। जदि बा परिचालना कमिटी बैठक रे निष्पत्ति नियाइछि श्रीमंदिर गुंडीचा मंदिर भितर और बाहर वीडियो नियंत्रण चोरी रोकिबा क्षेत्र रे ए सीसीटीवी अवैध रिपोर्ट प्रदान करी बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर यूट्यूब देखि सर्जरी कले डाक्तर चलीगला बालक जीवन। नकली डाक्तर चलीगला निरीह जीवन। जड़े नकली डाक्तर यूट्यूब वीडियो पर निर्भर करी बालकों पित्तकोश स्टोन काढ़ी। यापर अवस्था गुरुतर हो पड़ता। अन्य एक डाक्तरखाना को नियाइला हेले डाक्तरखाना जीवा बाटर ही मृत्यु होता जमापड़ी। बिहार शरण में घटी एभली अभन्य घटना। मृतकों नाम कृष्णा कुमार बोली जमापड़ा बेले अभियुक्तर नाम अजित कुमार पुरी बोली जमापड़ी सूचना मिली। परवर्ती खबर चिकिटी पर दिगपहंडी गड़ुची गोटे पर गोटे मुंड। प्रथमे चिकिटी आउ एबे दिगपहंडी माड़ी विषाक्त मदचर। गंजाम जिले में विषाक्त मदचर दुख देता बेले एबे दिगपहंडी जाइए गोटे जीवन। दिगपहंडी भीष्मगिरी ग्राम प्रेमनगर जड़े युवक कृष्णा पात्र विषाक्त मद पी मृत्यु होता अभियोग होती। तेबे परिवार लोक अंतिम क्रिया शेष करने को उद्यम करुवा बेले खबर पाई दिगपहंडी पुलिस मशाणी को शव को जबत कर व्यवच्छेद पठाई सूचना मिली। न्यूज टी एटी समाप्त होती। आपण देहर जत्न नियंतु। धन्यवाद।